आइडिया 2 में आपको रेंडमली एक एनकाउंटर देखने को मिलेगा जिसमें एक भेड़िया एक आदमी पर अटैक करता है। जब तक हम भेड़ियों को मारते हैं तब तक वो भेड़िया उस आदमी को काफी घायल कर चुका होता है एंड ये आदमी आर्थ से कहता है कि मुझसे अब ये दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा। यहाँ पर हमारे पास 3 ऑप्शन होते हैं। पहला, आप कुछ ना करो तो भी ये आदमी धीरे धीरे अपना दम तोड़ देता है। सेकंड, आप इस पर गन पॉइंट करोगे तो ये बोलेगा। Yes! Do it! Do it! एंड थर्ड, आप इसे विस्क दोगे तो ये उसकी आखिरी शिप लेगा और मरने से पहले अपनी जिंदगी के बारे में बताएगा। बट एक और ऑप्शन है, अगर आप बुल्फो को अटैक करने से पहले ही दूर से मार देते हो तो ये बंदा जिंदा बच जाता है, पर ये करना थोड़ा डिफिकल्ट है। आप इनमें से क्या चुनोगे?